नमस्कार। मैं डॉक्टर अंकित पटेल आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरी YouTube चैनल गुरु कृपा होम्योपैथी में। और आज हम बात करेंगे एलर्जिक ब्रोंकाइटिस के बारे में। एलर्जिक ब्रोंकाइटिस ये एक ऐसी बीमारी है जो सांस की नली, जिसको हम मेडिकल टर्मिनोलॉजी में ब्रोंकाई बोलते हैं, उस ब्रोंकाई की अंदर की सतह पर आई हुई सूजन, इन्फ्लेमेशन, उसको हम कहते हैं एलर्जिक ब्रोंकाइटिस। ये कैसे होता है, इसके टाइप्स क्या क्या है, इसके साइन एंड सिम्टम्स क्या क्या है, इसका ट्रीटमेंट क्या क्या है, वो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए समझते हैं व्हाट इज एलर्जिक ब्रोंकाइटिस। जैसे कि मैंने बताया कि ब्रोंकाई में, सांस की नली में आई हुई सूजन को हम एलर्जिक ब्रोंकाइटिस कहते हैं। इसके दो टाइप है, एक्यूट एलर्जिक ब्रोंकाइटिस और क्रॉनिक एलर्जिक ब्रोंकाइटिस। एक्यूट जो सिंपल वे में हम समझे तो फ्यू डेज टू फ्यू वीक्स वो हमारे बॉडी में रहता है, और क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस वो रिकरेंस होके या फिर कांस्टेंट कई महीनों तक हमारे साथ चलता है, इसके लिए उसको क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस कहते हैं। अब इसके कॉजेस क्या क्या है, कारण क्या क्या है। एलर्जिक ब्रोंकाइटिस का सबसे कॉमन कॉज और सबसे प्रोमिनेंट कॉज है सिगरेट स्मोकिंग। जो लोग सिगरेट स्मोक करते हैं रिपीटेडली या इन अ लार्ज अमाउंट, वो एलर्जिक ब्रोंकाइटिस का शिकार होने में बहुत सबसे पहले पाए जाते हैं। तो सिगरेट स्मोक, उसके बाद में केमिकल स्मोक, एयर पॉल्यूशन और पोलन्स, डस्ट, कभी कभी क्लाइमेट चेंज, ये भी उसके कॉजेज हैं। लेकिन ज़्यादातर पॉल्यूशन और स्मोक यानी जो धुआं होता है, उसकी वजह से ये एलर्जिक ब्रोंकाइटिस होने की संभावना बढ़ जाती है। कभी कभी फॉगी एटमॉस्फेयर में भी ये ट्रिगर होता है। ये एलर्जिक ब्रोंकाइटिस के कॉजेज हैं। अब चलिए हम समझते हैं what are the sign and symptoms of allergic bronchitis। उसके लिए पहले, जब ये एलर्जेंस जो होते हैं, जो ये बाहरी तत्व होते हैं, उसके संपर्क में हम जब आते हैं, तब हमारी ये सांस की नली में ऐसी प्रोसेस होती है, उसमें सूजन आ जाती है, और सूजन आने की वजह से उसका जो डायमीटर होता है वो कम हो जाता है। तो बंदे को कभी कभी सांस लेने में दिक्कत आती है। लेकिन उससे पहले सबसे पहला जो साइन एंड सिम्टम्स जो होता है, जो प्रोमिनेंट साइन एंड सिम्टम्स है एलर्जिक ब्रोंकाइटिस का, वो है कॉफ, खांसी। बहुत ही सीवियर अमाउंट में और बहुत ही एकदम आपको परेशान करने वाला जो साइन एंड सिम्टम है एलर्जिक ब्रोंकाइटिस का, वो है खांसी। और ये जो खांसी होती है वो कभी कभी ड्राई कफ भी होती है और कभी कभी वेट भी होती है, यानी अंदर से आपको म्यूकस जनरेट होता है। एक्चुअली क्या होता है, जो एलर्जन हमारे बॉडी में आ जाते हैं, तो उसकी वजह से सांस की नली में जो इन्फ्लामेशन आता है, इन्फ्लामेशन के साथ साथ उसमें बहुत सारा म्यूकस यानी एकदम चिकना प्रवाही सीक्रेट होना स्टार्ट हो जाता है। जो सीक्रेट होने की वजह से जो एलर्जन होते हैं, जो ये हमारी बॉडी को नुकसान पहुंचाने वाले तत्व होते हैं, उसको वो फेफड़े में, हमारे लंग्स में जाने से रोकता है। वो म्यूकस एक नेचुरल फिनोमिना होता है, लेकिन वो म्यूकस जब जनरेट हो जाता है तब खांसी स्टार्ट होना चालू हो जाती है। क्योंकि खांसी क्या करती है, वो एक रिफ्लक्स होता है। वो म्यूकस के साथ साथ जो एलर्जन हमारी बॉडी में गए हैं, उसको वो बाहर निकालने का एक नेचुरल फिनोमिना है। तो ये एलर्जिक ब्रोंकाइटिस का सबसे पहला साइन एंड सिम्टम्स है कॉफ, वो भी ड्राई कफ भी हो सकता है, वेट कफ भी हो सकता है। दूसरे नंबर पे ये चिकना म्यूकस बहुत लार्ज अमाउंट में जनरेट होता है। उसके साथ में हमारी चेस्ट में कॉन्स्ट्रिक्शन, यानी हमको ऐसा फील होता है कि ये चेस्ट जो है हमारा जो सीना है, उसको किसी ने जैसे बांध दिया, वो जकड़ गया होता है। उसके साथ में वो जकड़ जाने की वजह से जो हमारे सांस लेने की जो हमारी पद्धति है, उसमें डिस्टर्बेंस होता है। तो उसमें खर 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 ऐसी आवाज़ है, विजिंग साउंड आना स्टार्ट हो जाता है। तो ये भी एक साइन एंड सिम्टम है
एलर्जिक ब्रोंकाइटिस का। एक्यूट एलर्जिक ब्रोंकाइटिस होता है, उसमें जो ये बलगम होता है यानी जो म्यूकस होता है वो कभी कभी ग्रीन या येलोइश का होता है, और क्रॉनिक जो होते हैं उसमें वो वाइटिश डिस्चार्ज होता है। एक्यूट ब्रोंकाइटिस में हमको माइल्ड फीवर भी देखने को मिल सकता है, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में फीवर नहीं होता है। लेकिन क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में बहुत सारा वीकनेस हमारी बॉडी में आ जाता है। तो ये साइन एंड सिम्टम्स है कॉफ, म्यूकस, wheezing respiration, chest obstruction या chest congestion, mild fever in acute bronchitis and weakness in chronic bronchitis। अब क्या कौन इसका ट्रीटमेंट कैसे करें? तो होम्योपैथी इज अ बेस्ट वे टू ट्रीट एलर्जिक ब्रोंकाइटिस, क्योंकि ये बहुत लंबे देर तक चलने वाली बीमारी होती है जो कभी कभी बहुत सारी दवाइयाँ, बहुत सारे कोर्स करने के बावजूद भी जाती नहीं है। तो होम्योपैथी अब अगर आप लेते हो तो एलर्जिक ब्रोंकाइटिस को जड़ से मिटा सकते हो। तो होम्योपैथी में कौन कौन सी मेडिसिन है जो एलर्जिक ब्रोंकाइटिस के लिए बहुत ही बेस्ट मानी जाती है? सबसे पहले आर्सेनिकम एल्बम, नक्स वोमिका, स्पोंजिया टोस्टा, इपिकाक, फॉस्फोरस, नेट्रम म्यूरियाटिकम, ये जो मेडिसिन है वो होम्योपैथी में एलर्जिक ब्रोंकाइटिस के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है। तो अगर आप एलर्जिक ब्रोंकाइटिस से जूझ रहे हो तो आप होम्योपैथिक मेडिसिन, होम्योपैथिक ट्रीटमेंट करवा सकते हो। किसी भी अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर के पास जाइए, उसको कंसल्ट कीजिए और वो आपको एलर्जिक ब्रोंकाइटिस में से निजात पा देगा। थैंक यू सो मच।